अदरक और नमक का बहुत ही बढ़िया टिप्स लाई हूँ फ्रेंड्स। 150 ग्राम अदरक ले लें। 1 कप नमक ले लेना है, कढ़ाई में नमक को गर्म कर लेना है। अदरक को डाल के 7-8 मिनट अच्छे से भून लेना है इसको। जब इस तरह का हो जाए तब इसको निकाल करके पानी में डाल देना है, अच्छे से मसल करके धो लेना है और इसके छिलके भी निकाल देने हैं। अब इसके छोटे टुकड़े करके मिक्सी के जार में डाल देना है। थोड़ी सी पुदीना पत्ती, थोड़ी सी तुलसी पत्ती भी डाल सकते हैं। पानी डाल के बारीक पेस्ट बना लेना है इसका। पैन में रख देना है। 300 या 350 ग्राम गुड़ डाल देना है। मीडियम फ्लेम पे पकाना है इसको। 1 चम्मच अजवाइन, 1 चम्मच काला नमक डाल देना है। थोड़ा सा काली मिर्च को भी कूट के डाल सकते हैं। 2 चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डाल देना है। 1 चम्मच गाय का घी लास्ट में डाल देना है। 8-10 मिनट अच्छे से पका लेना है। फिर इसको ठंडा कर लेना है। थोड़ी सी मिश्री को मिक्सी में पाउडर बना लेना है। अब इसके छोटे छोटे गोले बना के मिश्री के पाउडर में लपेट देना है। खांसी सर्दी जड़ से खत्म हो जाएगी इसको खाने से।